आज का मुकाबला बड़ा तगड़ा है। बताना मुश्किल है कि एडवांटेज किसके पास है, सुपर स्ट्राइकर्स या इनविंसिबल यूनाइटेड के पास। गाइस, ये बिल्कुल सही वक्त है मेरी नई फाइटर गाने को गाने का। रहने दो, हमें पुराना गाना अच्छा लगता है, उसमें कोई खराबी नहीं है। फाइटर गोल का जश्न मनाते हुए क्या हम फिर हारने वाले हैं? हम फिर हारने वाले हैं। मैं सुपर स्ट्राइकर्स को हारते देखने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अपने ही होम ग्राउंड पर हार गए। इनविंसिबल यूनाइटेड सुपर लीग टेबल पर एक और पोजीशन से नीचे गिर गया। आने वाले कुछ मैचेस आसानी से जीत जाएंगे, हम फिर से ऊपर आ जाएंगे। काफी नहीं है, हमें लीग टेबल पर सुपर स्ट्राइकर्स से आगे जाने के लिए उन्हें अगले कुछ मैचेस में हराना होगा। तो हम ये कैसे कर सकते हैं? हमें इनविंसिबल यूनाइटेड के सबसे खराब फैंस ढूंढने होंगे, और खराब से मेरा मतलब है जुनूनी, सिरफिरे, बड़े ही बेरहम, जो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाएं। थैंक यू यार, ये एहसास तो सबसे अलग होता है। हाँ, हम इन फैंस के बगैर कुछ भी नहीं। हे, गोल कौन करता है, मैं या वो? रास्ते से हट जाओ स्ट्राइकर। अरे, मुझे तो लगा था हम लूजर्स हैं। आई एम सॉरी। उप्स, गलती हो गई। अफसोस है कि तुम सुपर स्ट्राइकर फैन हो बच्चे। मुझे लगता है हमें वो लोग मिल गए। हम कोलोसस के खिलाफ हमारे कल के मैच के लिए तैयार हैं। वो एक अच्छी टीम है, पर एक बात का तुम ध्यान रखना, कल का मैच अजूल के खिलाफ होने वाले हमारे मैच का सिर्फ वार्म अप होगा। सुपर लीग के सारे गोलकीपर में से अजूल का डेलॉस सेंटोस सबसे बड़ा है, और बस इसी वजह से अजूल भी सुपर लीग टाइटल के तगड़े दावेदार हो गए हैं। मैं तो भूल ही गया था कि डिलॉस सैंटोस कितना बड़ा है। हाँ, डिलॉस सैंटोस बड़ा तो है, पर जब फाइटर उसके आगे स्कोर करके निकलेगा तो मेरे फैंस की वाहवाही उससे भी बड़ी होगी। दिखाओ मुझे, टारगेट को हिट करो। मेरा पूरा खानदान बुल फाइटर्स का रह चुका है। बिना डरे बड़े भैंसों के आगे से निकल जाना तो मेरे परिवार की परंपरा का हिस्सा है। तुम चूक गए शेख। मैं नहीं चूका। मैं तो बस इसे और चैलेंजिंग बना रहा था। आने वाले 2 मैचेस में हमारे पास होम फील्ड पर खेलने का एडवांटेज है। अगर मेरे प्लेयर्स टाइम पास करना बंद कर दें तो शायद हम जीत भी जाएं।
कोलोसस की किस्मत ही खराब है। आज तो वो गोल पोस्ट के करीब ही पहुंचने में नाकामयाब हुए हैं। आज स्कोरबोर्ड पर सुपर स्ट्राइकर्स ही छाए हुए हैं। वो 3 गोल से आगे हो गए हैं। शानदार खेल। बस कुछ ही मिनट बचे हैं और आज होम टीम ने कमाल कर दिखाया है। मुझे ये बेकार कलर्स क्यों पहनाए हैं? ये सब स्कारा के प्लान का हिस्सा है, याद है? हमें सुपर स्ट्राइकर फैंस की तरह गड़बड़ी करनी है ताकि उनका नाम खराब हो जाए। बस मेरी कॉपी करते जा, पर याद रहे ये इनविंसिबल यूनाइटेड के अच्छे के लिए है। मैं पहली बार ऐसा मैच देखने आया हूँ जिसमें इनविंसिबल यूनाइटेड खेल नहीं रहा। बहुत मजा आ रहा है। हाय, मैंने तुम लोगों को पहले कभी नहीं देखा। हम इस शहर से नहीं है, लेकिन हम बहुत बड़े सुपर स्ट्राइकर फैंस हैं, सच में। और मैं भी। वेलकम टू स्ट्राइकर लैंड। तुम्हें यहाँ बहुत मजा आएगा। तुम्हारा फेवरेट स्ट्राइकर प्लेयर कौन है? मेरा तो फाइटर है। मुझे वो बहुत अच्छा लगता है। मैं हूँ फ्रांचेस्का, पर सब मुझे सुपर फ्रैन कहते हैं। तो क्या तुम मेरा नया फाइटर गाना देखना चाहती हो? मैंने इसे खुद ही लिखा है। हमें बहुत खुशी होगी। तो ये लो, and a 1 and a 2 and a 3। तुम हो फाइटर, वो बनाओगे तुम कितने गोल? 1 2 3 4। तुमने तो बहुत अच्छा गाया। आज से पहले मेरी इतनी बेइज्जती कभी नहीं हुई। कितना बेकार गाना वैसे है। इसकी धुन काफी अच्छी है। मुझे लगता है शेख बड़ी मुसीबत में फंस सकता है। ओहो, अब शेख इस सबसे बाहर कैसे निकल पाएगा? कुछ ही सेकंड्स बचे हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से चकमा देकर आगे बढ़ते हुए और ये फाइटर का गोल। अब शुरू करते हैं अपना प्लान। फाइटर का कोई जवाब नहीं मिलेगा फैंस को उस जैसा कहीं। ये क्या कोई मुझे निकालना चाहता है? सब पागल हो गए हैं क्या? फाइटर को बाहर निकालो। फाइटर के बारे में कोई ऐसी बात नहीं कर सकता। चलो इसी वक्त माफी मांगो। पीट, धोखेबाज, तुम सुपर स्ट्राइकर्स के फैंस नहीं हो। सुपर लीग ऑफिशियल ने हादसे पर गौर करते हुए स्ट्राइकर लैंड में 3 मैचेस के लिए फैंस का आना रद्द कर दिया है। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। अज़ुल के खिलाफ होने वाले मैच में स्ट्राइकर लैंड में एक भी फैन नहीं होगा। इस वक्त कोच मेरे साथ हैं। आपको इस फैन बैन पर कुछ कहना है कोच? मुझे बस अफसोस है कि कुछ बेवकूफों की वजह से हमारे सारे फैंस को सजा भुगतनी पड़ रही है। ये सब शुरू कैसे हुआ कोच? पता चला है एक पागल सुपर स्ट्राइकर फैन ने बिना वजह ही एक दूसरे फैन पर हमला कर दिया। बहुत अच्छे। उन तीनों जोकरों ने मेरा प्लान कामयाब कर दिया। और स्ट्राइकर्स का अगला मैच सर्कस जैसा होने वाला है, जिसे देखने के लिए कोई नहीं आएगा। फाइटर अपने फैंस के बगैर कुछ नहीं कर पाएगा। ये बैन सरासर गलत है। हाँ, बिल्कुल गलत है। क्या वो कुछ और नहीं बैन कर सकते थे? एक खाली स्टेडियम में होम गेम खेलना बड़ा ही अजीब लगेगा यार। अजीब और डरावना, और वो भी खासकर अज़ुल जैसी टीम के साथ। बैन से कोई फर्क नहीं पड़ता। याद रखो, गोल्स हम बनाते हैं, हमारे फैंस नहीं। ये बिना फैंस के खेलने का वक्त नहीं है। मुझे लगा नहीं था कि ऐसा होगा, पर हमें मिला है होम ग्राउंड डिसएडवांटेज। अब देखता हूं मेरा शक सही है या नहीं। ओ, हेलो, थोड़ा और हो जाए कोच। मुझे लगा ही था तुम ऐसा कहोगे। चलो गोल करें।
मैं ठीक हूँ दोस्तों, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये वाली आवाज पहचान रहे हो? मैंने ये आवाज पहले कभी नहीं सुनी है कोच। तो इसकी आदत डाल दो। इसे कहते हैं खामोशी की आवाज, और कल स्ट्राइकर लैंड में हर तरफ यही फैली होगी। मैं सारे के सारे सुपर स्ट्राइकर फैंस को तो नहीं जानता, पर इन तीनों के बारे में मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। मुझे अभी मैच के लिए जाना है। तुम सुपर फ्रेंड से क्यों नहीं बात कर लेते? मैं और फ्रेंड? तुम्हें लगता है वो वही थी। हो सकता है कि वो उन तीनों के बारे में कुछ जानती हो। शायद इस पूरे राज को खोलने की चाबी उसी के पास है। स्ट्राइकर लैंड में मैच का एक और दिन, पर आज यहाँ माहौल कुछ अलग ही है। हर तरफ बस सन्नाटा छाया है। अभी मेरे साथ है अजूल का गोलकीपर डलोस सेंटोस। मैच शुरू होने से पहले तुम कुछ कहना चाहोगे? फैंस हो या ना हो, आज अजुल यहाँ स्ट्राइकर लैंड में सिर्फ जीतने ही आए हैं। और हाँ, आगे से स्ट्राइकर फैंस को थोड़ा और संभल कर रहना चाहिए। बहुत हुई तुम्हारी बकवास, बहुत हुआ सब कुछ, बहुत हुआ कहना भी बहुत हुआ। अब मुझे ही कुछ करना होगा। सॉरी, मैं तो बस यहाँ आया। मैं तुम्हारे बारे में ही सोच रही थी। सच में? हाँ, हम ही वो दो लोग हैं जो ये ठीक कर सकते हैं। कैसे? तुम हमें स्ट्राइकर लैंड के अंदर पहुंचाओगे। मैं मुझसे नहीं, कैसे होगा? हेलो। नर्वस है क्या? बिल्कुल नहीं। मेरे लिए एक ही फैन काफी है, और वो है मेरी माँ। क्या वो यहाँ आई हैं? नहीं, वो घर पर हैं, बहुत दूर। मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ। तुम्हारा मतलब ये सब एक साजिश है? हाँ हाँ। फाइटर का कॉन्फिडेंस तबाह करने के लिए? तुम फाइटर को जानते हो? हाँ। सच्ची? तुम फाइटर को जानते हो? मैं तुम्हें उससे मिलवाऊंगा। हाँ। जरा एक मिनट, ये तो वही तीनों हैं, है ना? हमारा जवाब नहीं। हमारी वजह से सुपर स्ट्राइकर्स को बिना फैंस की वाहवाही के मैच खेलना होगा। हाँ, हम कमाल हैं। अरे, तुम तीनों तो वही मशहूर सुपर स्ट्राइकर्स फैन हो ना? हाँ, हम वही हैं। मैंने जो आज तुम्हारे साथ किया उसके लिए बस तुमसे माफी मांगना चाहती थी। माफ किया, थैंक्स। हम तो बस यहाँ पर दोस्तों, आज का मैच, सुपर स्ट्राइकर्स, उन्हें हमारी जरूरत है। ओह, ये क्या? किसी ने तुम्हारे सुपर स्ट्राइकर्स के कपड़े फेंक दिए हैं। लगता है मैं बिल्कुल सही वक्त पर आ गई। अब हम ऐसा कुछ करेंगे जिससे सुपर स्ट्राइकर्स कभी नहीं भुला पाएंगे। आज स्ट्राइकर लैंड में बहुत ही थोड़ी सी भीड़ है। प्लेयर्स की। क्या? वो क्या था? मुझे तुम्हारे फैंस की आवाज नहीं आ रही है, फाइटर। क्या ऐसा हो सकता है? क्या फाइटर आज कमाल दिखा सकता है? बस उम्मीद की जा सकती है। आज तुम्हारा दिन नहीं है फाइटर। इतनी खामोशी है ना? क्यों मुझे ये क्या हो रहा है? फाइटर तो किसी और ही दुनिया में खोया है। ये सुपर स्ट्राइकर्स को बहुत भारी पड़ सकता है।
और हाफ टाइम में बस कुछ ही सेकंड्स रहते हुए अजूल का पहला गोल। मैंने सोचा नहीं था मैं कभी ऐसा कहूंगा, पर मैं गलत था। मुझे फैंस की जरूरत है। तेरे फैंस तो घर से देख ही रहे हैं ना। मुझे पता है वो देख रहे हैं, पर मैं उन्हें सुन नहीं सकता। यार, अब तो हमें कोई चमत्कार ही बचा सकता है। और अगर जल्द ही कुछ नहीं हुआ तो मुझे फाइटर को इस मैच से हटाना होगा। ये आ गए सुपर स्ट्राइकर्स। उम्मीद है कि फाइटर इस हाफ में कुछ करके दिखाएगा। वरना ना ही वो सिर्फ अजूल से हारेंगे, बल्कि सुपर लीग लिस्ट में भी नीचे आ जाएंगे। मैं आ गया। सुपर स्ट्राइकर्स की शुरुआत तो अच्छी है। अरे यार, फाइटर का हाल तो कुछ ज्यादा ही बुरा है। बहुत अच्छे शेख, बहुत ही समझदारी का काम किया। डेलोस सैंटोस ने रोक लिया, बॉल बाहर से निकलकर और सीधी गई फाइटर के पास। आगे खाली जगह है। स्ट्राइकर्स को गोल का बहुत ही अच्छा मौका मिला है। मुझसे ये नहीं होगा। फाइटर! मुझे नहीं लगता मुझसे कुछ होगा ब्रेंटा। वो तो जैसे जम गया है। मैं पागल हो रहा हूँ। अब मुझे आवाजें सुनाई देने लगी हैं। मुझे भी सुनाई दे रही हैं। हाँ, सचमुच? हाँ। बड़ी अजीब बात है, मुझे सुनाई दे रहा है। गाना पता चला है कि हजारों सुपर स्ट्राइकर फैंस स्ट्राइकर लैंड के बाहर इकट्ठा होकर फाइटर का हौसला बढ़ा रहे हैं। कैसे? ये आखिरकार लगता है फाइटर फिर से जाग चुका है। सारे फैंस ने इसमें जोश कर दिया है फाइटर का कोई जवाब नहीं। दोनों ही टीम एक एक गोल की बराबरी पर। फाइटर में वो ही पुराना जोश। और फाइटर का एक और गोल। लगता है जैसे टीम में एक नया जोश और हौसला भर गया है। देखा फैंस का जादू फाइटर। तुमने कमाल कर दिया फाइटर। हाँ, आज के बाद से मैं हमेशा अपने फैंस की कद्र करूंगा लीना। और ये रही वो टीम जिससे ये सब मुमकिन हुआ। यो स्पेंस, यहाँ आ जा। पर मुझे सुपर स्ट्राइकर से नहीं मिलना है। हम बहुत शर्मीले हैं। तीनों यही रुको। अब वक्त है इन तीनों की सच्चाई को जाहिर कर देने का पूरी दुनिया के सामने। स्पेंसर, इस सारे कमाल की वजह क्या है? एक ही वजह, सुपर फ्रैंक। तुम्ही ने मेरे लिए वो बेहतरीन गाना लिखा और तुम्ही ने मेरे लिए फैंस से वो गाना गवाओगे। एक्सक्यूज मी, तुम ही वो सुपर स्ट्राइकर फैन हो ना जिसकी वजह से ये सारी गड़बड़ हुई है? वो मैं लीना? मैं तुमसे हमारे सबसे खराब फैंस ढूंढने को कहा था, सबसे बेवकूफ फैंस नहीं।